शादी के बाद भी ना भूले ये कहना जिंदगी भर रिष्टा रहेगा प्यार भरा शादी एक खूपसूरत बंधन है और इस रिष्टे में बंधने के बाद जिंदगी में बहुत से बदलाव आ जाते हैं शादी के पहले तक तो लोग अपने प्यार का इजहार खुले आम करते हैं या फिर वक्त बेवक्त जताने से नहीं चूपते हैं लेकिन जैसे ही शादी हो जाती है उसके कुछ सालों बाद ही पतियों को लगने लगता है कि आप प्यार या इजहार की क्या जरूरत है या फिर उनकी पूरी दिन चर्या काम और बच्चों के इर्दगिर्द खत्म हो जाती है तो ये गलत है शादी के बाद भी रिष्टे में प्यार और गर्माहट बनी रहे इसके लिए जरूरी है कि पत्नी से इन छे बातों को कहना ना भूले ऐसा करने से दोनों के जीवन में वही पुराना प्यार बना रहेगा और जिन्दगी खुशाल बनी रहेगी तो चलिए जाने वो छे बातें कौन सी है जो हमेशा पार्टर्नर से कहनी चाहिए इन तीन शब्दों का असर तो आपने शादी के पहले देखा ही होगा इनी तीन शब्दों का ही तो असर है कि आप जिसे चाहते हैं वो आपके साथ हैं तो फिर शादी के बाद आपने पार्टर्नर के सामने ये जताना कैसे छोड़ दिया कि आप उन्हें कितना चाहते हैं अगर आपको भी नहीं याद आ रहा कि अंतिन बार आपने अपने पार्टरनर को I love you कब कहा था तो आज ही अपने पार्टरनर से प्यार का इजहार करें तारीफ भी है जरूरी ओफिस और घर में संतुलन बनाते बनाते क्या आपको भी अपने पार्टरनर के लिए वक्त नहीं मिलता लेकिन थोड़ा समय निकाल कर अपने साथी की तारीफ जरूर करें तुम कितनी सुन्दर लग रही हो या आज आप बहुत एहंड़ सम लग रहे हैं जैसी तारीफ के शब्द बोलने में आपको कितना समय लगेगा लेकिन इन छोटे सिलप्धों का असर बहुत गहरा होता है मैं हमेशा साथ रहूंगा भाग दर भरी जिन्दगी में जरूरी नहीं कि आप हमेशा साथ रहें ऐसे में अकेला पन हर किसी को परिशान कर सकता है लेकिन अपने partner से ये कहना कभी ना भूले कि आप हमेशा उसके साथ है इन शब्दों से इहसास होता रहेगा कि भले ही वो आपसे दूर है लेकिन आपका ख्याल उसे हमेशा है देखभाल भी है जरूरी अपने partner की परवाहतों सभी करते हैं लेकिन अगर आप अपनी इसी देखभाल को शब्दों या अपने भावनाओं से डाहिर करेंगे तो आपके partner को दूसरी ही खुशी होगी सरप प्राइज अपने रिष्टे को जीवन तरकने के लिए जरूरी है कि एक दूसरे को छोटा ही सही पर सरप प्राइज दें ये सरप प्राइज कुछ भी हो सकता है चाहे वो partner के पसंद का खाना बनाना हो या उसके पसंद के फूल लाना ये सरप प्राइज आपके partner को जरूर खुशी देंगे